ये जो क्लास आपको दिखाने वाले हैं ये पूरा आपको वॉशिंग मशीन, गीजर और माइक्रोवेव का क्लास है। जबकि सामने आर दिख रहा है, ये सब कमर्शियल आर हो गया और डोमेस्टिक आर हो गया। जो सामने दिख रहा है गीजर और नीचे आपको वॉशिंग मशीन पूरा दिख रहा होगा। तो ये चीज़ पूरा आपको वॉशिंग मशीन, गीजर और पूरा क्लास आपको यहीं पे कराया जाता है। और जिनको भी सीखना, डायरेक्टली जो नंबर आपको दिख रहा है इस नंबर पर डायरेक्टली फ़ोन करके आप जो भी जानकारी लेना चाहते हैं वो सारा जानकारी आपको इसी नंबर पर मिल जाएगा। आप व्हाट्सएप पर हाई करेंगे, आपको सारा डिटेल्स आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ये सिर्फ वॉशिंग मशीन, गीजर और माइक्रोवेव का क्लास, और यहीं पे विद्यार्थी बैठ कर क्लास करते हैं। और इसके लिए बड़ा सा हॉल भी है। ये सिर्फ जो प्रैक्टिकल लैब है वो चीज़ आपको दिखला रहे थे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।